दादी दादी, ये बर्फीली जगह पे मुझे कहानी सुनने का दिल कर रहा है। कुछ कहानी सुनाओ ना। ठीक है बेटा, मैं सुनाती हूँ। एक गांव में एक बड़ा सा पेड़ था। उस पेड़ के ऊपर एक चिड़िया बैठा करती थी और नीचे एक सांप बैठा करता था, और वो दोनों खुश था, अपने पारिवारिक जीवन चला रहा था। उन दोनों को एक दिन बड़ी मुसीबत आई। बारिश हो रहा था, बादल गरज रहा था। उसी टाइम में हवा का झोंका ऐसा आया कि उस चिड़िया का घर लेके चला गया उस हवा के झोंकों ने। फिर क्या हुआ दादी? बहुत अच्छा लग रहा है, सुनाओ ना। उसके बाद वो सांप अपने दोस्त के घर ढूंढते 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 बहुत दूर चला गया, लेकिन उसका घर नहीं मिला। और घूमते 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 वो वापस वही पेड़ के नीचे आ गया। और चिड़िया उसको पूछी, अरे दोस्त, मेरा घर किधर है? तूने ढूंढने के लिए गया था, क्यों लेके नहीं आया? ऐसे पूछने लगी कि वो चिड़िया। और सांप बोलने लगा, दोस्त, मैंने बहुत कोशिश की तुम्हारा घर ढूंढने में, लेकिन मैं कामयाब नहीं हो पाया। दोस्त, बुरा मत मानो, मेरे साथ ही तुम बैठो। फिर क्या हुआ दादी, बताओ ना। अपने दोस्त सांप ने जो बोला वो सुन के उसको थोड़ा अच्छा लगा। कोई तो है मुझे घर में चलो बोलने वाला, बोल के वो सांप के घर जाने राजी हो गया और ऊपर से उड़ के नीचे चली आई। और सांप ने बोला, चलो मेरा घर यही गुफा के अंदर है, अंदर चलते हैं। और वैसे ही बातों बातों में वो दोनों अंदर जाने लगा। फिर क्या हुआ दादी? चिड़िया और सांप बात करते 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 हंसते हंसते अंदर जा रहा था। लेकिन जब चिड़िया ने अंदर जाके जो देखा, उसका होश उड़ गया। अंदर कितना सारा सांपों का बच्चा, वो भी खाली पेट भूखा भूखा बैठा है। वो मुझे देख के, चिड़िया को देख के खाने लगा, खाने के इशारा कर रहा है। और सांप बोला, घबराओ मत, ये मेरा बच्चा है, तुमको कुछ नहीं हानि पहुंचाएगा, तुम अंदर चलो, बोल के सांप ने लेके अंदर गया। फिर क्या हुआ दादी, सांप ने खाया क्या उसको? अभी तो आई तो मुसीबत। जब चिड़िया को देख के सांप का बच्चा उसको खाने के लिए झपड़ रहा था, लेकिन सांप उन लोगों को बचा रहा था। बचाते बचाते सांप के बेटे ने उसका बाप को सौगंध दिया, पापा आपने आज 3-4 दिन से मुझे कुछ भी लेके नहीं आया खाने के लिए, आज जो भी लेके आया हो वो भी खाने के लिए नहीं दे रहे हो, तुम्हें पाप लगेगा, बोल के ऐसे उसको 2-4 बात गाली कर दी। उसके बाद सांप गुस्से होकर, दोस्त सोच गोली मारो, खाओ इसको, बोल के उस चिड़िया को दे दिया खाने के लिए। तब तो सांपों ने चिड़िया को खाया, बेचारा अपने घर छोड़कर दोस्त के भरोसे चले गए थे। चिड़िया को खाया ना सांप ने? खाया तो मेरे पोते, इसलिए सांपों को कभी विश्वास नहीं करना। जितना भी दोस्त हो जाने दो, लेकिन सांप कभी दोस्त नहीं होता है। यही सीख मिली है अभी चिड़ियाओं को, इसलिए तो सांप को देखने से चिड़िया चिल्लाती है।